नमस्कार, राज किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं रचना कंवर और आज हम बनाने जा रहे हैं पिज़्ज़ा, और वो भी बिना माइक्रोवेव के। तो चलिए और पिज़्ज़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे पिज़्ज़ा बेस, चीज़ क्यूब, टोमेटो सॉस, टमाटर, शिमला मिर्च, प्याज, लाल मिर्च पाउडर, नमक और ये कुटी हुई काली मिर्च। पिज़्ज़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम पिज़्ज़ा बेस लेंगे और उसके ऊपर सॉस को फैलाएंगे। आप चम्मच की सहायता से पिज़्ज़ा बेस पे सॉस फैला दो। आप बच्चों को शौक होता है, बच्चों का शौक भी पूरा हो जाए और हम कुछ थोड़ा सा हेल्दी टच दे दें इसमें। उसके बाद कटी हुई शिमला मिर्च ये फैला दो आप इस पे। उसके बाद प्याज, ये आप अच्छे से चॉप किए हुए प्याज है, फैला दो चारों तरफ इसको। अब ये कटे हुए टमाटर है, ये फैला दो आप। उसके बाद लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा, पहले देख लो आप एक बार। उसके बाद आपको जितना अच्छा लगे उस हिसाब से आप ले लो। उसके बाद नमक कम ही लो आप, क्योंकि ये फास्ट फूड है, इनमें नमक पहले से ही बहुत ज़्यादा होता है, तो कम ही यूज़ करो आप। उसके बाद थोड़ा सा हल्की सी काली मिर्च पाउडर, कि लाल मिर्ची हमने डाल दी पहले से, तो उससे टेस्ट के लिए अच्छा टेस्ट आएगा। डाल दिया हमने। अब हम चीज़ को कद्दूकस करेंगे। चीज़ फ्रिज में ही रखो आप, ये हार्ड रहेगी नहीं तो फिर अच्छे से ये क्रश नहीं हो पाएगा। पे आप ऐसे फैला दो, बच्चों की इच्छा पूरी हो जाएगी और आपको सेटिस्फेक्शन रहेगा कि आपने अच्छी चीज़ दी। कभी कभी तो चलता है बाहर का भी, पर हम हर दम अलाउ नहीं कर सकते हैं बच्चों को। ये हमने चीज़ क्रश कर दिया। हमेशा एक पिज़्ज़ा पे एक चीज़ क्यूब पूरी लगेगी, एक पिज़्ज़ा में एक मीडियम साइज टमाटर, आधी शिमला मिर्च और एक मीडियम साइज प्याज एक पिज़्ज़ा में लगेगा। तो ये हमने प्रिपरेशन कर दी इसकी। अब हम बनाएंगे इसको। तो सबसे पहले गैस चूल्हे पे ये यहाँ से गैस को ऑन करना है, और उसके बाद में जिसमें हम बाटी बनाते हैं, बाटी कुकर, उसको यूज करेंगे विदाउट माइक्रोवेव। तो ये अभी हमारा देसी माइक्रोवेव है, इसमें हम बाटी बनाते हैं। इसको ऑन करके रख दिया। अब पिज़्ज़ा है जिस पे हम बनाएंगे वो डायरेक्ट इस पे नहीं रखे और पहले किसी चौड़ी थाली में, तो उसमें थोड़ा सा चिकनाई लगा दो आप, जिससे वो जले नहीं नीचे से। थोड़ी चिकनाई लगा के घी लगा दो आप हल्का सा, तो नीचे से फिर क्या पिज़्ज़ा जलेगा नहीं। ये हमने थाली में चिकनाई लगा दी। और इस पिज़्ज़ा को हम इसमें रख देंगे। ये आप रख दो अच्छे से। उसके बाद में आप इसका ढक्कन लगा दो। इसको छोटे बर्नर पे आप बनाओ और वो भी कम आंच पे, तो धीरे धीरे सिकेगा। एकदम से पूरी फ्लेम में ये जल जाएगा। और बड़े बर्नर पे आप अगर सिम पे भी करोगे, थोड़ी कम आंच में भी आप बनाओगे, तो भी वो जल जाएगा, आंच ज़्यादा लगेगी। छोटे बर्नर पे आप कम आंच में इसको बनाओ। कुरकुरा चाहे तो थोड़ा ज़्यादा टाइम के लिए, वैसे ये 5 मिनट में पूरा पक जाता है। इसको बनने में 5 से 7 मिनट लगेंगे। अगर आपको कुरकुरा, बच्चों को कुरकुरा पसंद है, तो धीमी आंच पे ही इसको थोड़ा ज़्यादा पका लो आप, 10 मिनट तक। चेक कर लो आप,
जो अपनी चीज़ है वो मेल्ट हो जाएगी। आप जब चेक करोगे उसको तो मेल्ट हो जाएगी, तो आपको पता चल जाएगा। उसके बाद में आप देख भी सकते हो, उसको चेक कर लो एक बार उठा के। तो बच्चे कभी कभी जिद करते हैं बनाने के लिए, तो मैंने ये तरीका, तो अब मेरे बड़े बड़े बच्चे हैं, उनको भी बाहर का पिज़्ज़ा नहीं पसंद आती, ये ज़्यादा पसंद आता है बच्चों को। मम्मी अपन पिज़्ज़ा बनाएंगे लेकिन आप बनाओ, घर पे ही बनाओ आप। तो आप भी ट्राई करो, बताना मुझे कमेंट से, मुझे पता चलेगा। बताइएगा, पूछिएगा मुझसे कि मेरा प्रयास आपको कैसा लगा। तो चलते हैं, देखिए देखते हैं अपन। रेडी है क्या अपना पिज़्ज़ा? 5 से 7 मिनट हो गए, 5 मिनट से ज़्यादा हो गए इसको। एक बार हम चेक कर लेते हैं। देखिए हमारा पिज़्ज़ा रेडी है, चीज़ अच्छे से मेल्ट हो गई है और नीचे से थोड़ा सा कुरकुरा क्रंची। दूसरी प्लेट में ये हमारा पिज़्ज़ा रेडी। और अब हम इसके पिज़्ज़ा कटर से पीस करेंगे। ये देखिए कुरकुरा भी बना है और अच्छे से सिक भी गया है ये। तो चलिए हमारा पिज़्ज़ा बनके रेडी है। आप बनाइए, खाइए, बच्चों को भी खिलाइए और मुझे बताइए आपको कैसा लगा। आगे और भी रेसिपीज़ लाऊंगी मैं, तो आगे रेसिपीज़ को देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको कैसा लगा। मुझे वेट रहेगा आपके कमेंट्स का। बहुत बहुत धन्यवाद।